हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। आज हम 1 से लेकर 20 तक काउंटिंग सीखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। ये है बच्चों ब्लैक कलर, पिंक कलर, पर्पल कलर, येलो कलर, ग्रीन कलर, वाइट कलर, ऑरेंज कलर, रेड कलर, ब्राउन कलर और ये है बच्चों ब्लू कलर। ये है बच्चों 1 मीन्स एक। ये है बच्चों 2 मीन्स 2। ये है 3 मीन्स 3। ये है बच्चों 4 मीन्स 4। ये है बच्चों 5 मीन्स 5। 6 मीन्स 6। 7 मीन्स 7। 8 means 8। 9 1 0 10 means 10। ये है बच्चों 1 11 means 11। 1 2 12 means 12। 1 3 13 means 13। 1 4 14 means 14। 1 5 15 means 15। 1 6 16 means 16। 1 7 17 means 17। 1 8 18 means 18। 1 9 19 means 19। और ये है बच्चों 2 0 20 means 20। मेरे साथ रिपीट करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19। अब हम बच्चों बर्ड्स नेम पक्षियों के नाम पढ़ेंगे। ये है बच्चों ईगल मीन्स गरुड़िया बाज। E A G L E ईगल मीन्स गरुड़ या बाज। ये है बच्चों आउल मीन्स उल्लू। O W L आउल मीन्स उल्लू। ये है बच्चों किंगफिशर मीन्स राम चिरैया। KING किंग FISHER फिशर। किंगफिशर मीन्स राम चिरैया।
ये है बच्चों वुड पैकर। वुड पैकर मीन्स कट फोड़वा। WOOD वुड। PECKER पैकर। वुड पैकर मीन्स कट फोड़वा। और ये है बच्चों स्वान। स्वान मीन्स हंस। SWAN स्वान। स्वान मीन्स हंस। मेरे साथ रिपीट करेंगे। ईगल। ईगल मीन्स गरुड़िया बाज। आउल। आउल मीन्स उल्लू। किंगफिशर। किंगफिशर मीन्स राम चिड़ैया। वुडपैकर। वुडपैकर मीन्स कट फोड़वा। स्वान। स्वान मीन्स हंस। थैंक्स फॉर वॉचिंग।